छोटे से जंगल में एक जगमगाती सुबह थी। पत्तों के बीच से छनकर आती धूप मुलायम घास पर सुनहरे धब्बे बना रही थी। छोटा सा हिरण चिंटू खुशी से उछल कूद कर रहा था, मानो हवा से प्रतिस्पर्धा कर रहा हो। उसकी माँ मीता प्यार और चिंता से भरी आंखों से उसे धीरे से देख रही थी। मेरे पास ही रहना चिंटू, जंगल खतरनाक हो सकता है, उसने उसे याद दिलाया। उसकी आवाज शांत लेकिन दृढ़ थी। लेकिन चिंटू को दुनिया बहुत सुरक्षित लग रही थी, खासकर मीता के पास होने पर। अचानक एक चमकीली तितली चिंटू की नाक के पास से गुजरी। उसके पंख नीले और चांदी जैसे चमक रहे थे। मंत्रमुग्ध होकर चिंटू उसके पीछे कूद पड़ा। वह लकड़ियों के ऊपर से छलांग लगाता, झाड़ियों के नीचे से छिपता और पेड़ों की ओर तेजी से बढ़ता, अपनी बेतहाशा दौड़ पर खिलखिलाता हुआ। तितली और ऊपर उड़ती गई और जब चिंटू आखिरकार सांस फूलते हुए रुका, तो उसे एहसास हुआ कि उसे अपनी माँ कहीं दिखाई नहीं दे रही। चिंटू का दिल धड़क उठा जब उसने चारों ओर देखा। ऊंचे पेड़ों ने सूरज की रोशनी को रोक रखा था और हर सरसराहट से वह सिहर उठता था। उसने पुकारा, मीता माँ, लेकिन उसकी आवाज सिर्फ उसी तक गूंज रही थी। पत्तियां मानो फुसफुसा रही थीं और ठंडी हवा उसके रोए को झकझोर रही थी। चिंटू खुद को बहुत छोटा महसूस कर रहा था। झाड़ियों में अचानक सरसराहट हुई। एक लोमड़ी बाहर निकली, उसकी आंखें चमक रही थीं और दांत चमक रहे थे। एक धूर्त मुस्कान के साथ, नमस्ते छोटे हिरण, लोमड़ी ने चिंटू के चारों ओर धीरे धीरे चक्कर लगाते हुए गुर्राहट की। चिंटू ने अपनी माँ की बातें याद करके हिम्मत दिखाने की कोशिश की, लेकिन उसके पैर कांप रहे थे। लोमड़ी ने अपने तीखे दांत दिखाए, झपटने की तैयारी में। जैसे ही लोमड़ी झपटी, मीता झाड़ियों के बीच से निकल आई। उसके खुर जमीन पर जोर से धमाका कर रहे थे। उसने खुद को चिंटू और लोमड़ी के बीच सुरक्षित रखा। उसकी आंखें साहस से चमक रही थीं। मेरे बच्चे को अकेला छोड़ दो, वह चिल्लाई। मीता के उग्र रुख और जोरदार धमाकों से चौंककर लोमड़ी पीछे हट गई। आखिरी गुर्राहट के साथ वह मुड़ा और जंगल की परछाइयों में जा छिपा। चिंटू मीता की बाहों में झपटा, उसके गालों पर आंसू बह रहे थे। मीता ने उसे कसकर गले लगा लिया। उसका शरीर गर्म और मजबूत था। तुम कहीं भी रहो, मैं हमेशा तुम्हारी रक्षा करूंगी, उसने धीरे से वादा किया। माँ के साथ होने से जंगल अब उतना डरावना नहीं लग रहा था। चिंटू ने नाक सिकोड़ी और कहा, माफ करना माँ, मैं अब और नहीं भटकूंगा। वे साथ साथ कंधे से कंधा मिलाकर धूप से रोशन होकर घर की ओर चल पड़े। आपको इस कहानी कैसी लगी? कमेंट करो और अपने दोस्त को शेयर करो और ऐसे ही मजेदार कहानी के लिए सब्सक्राइब करो।